आरआरबी फार्मासिस्ट का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, जिसमें 2019 के आरआरबी में एक क्वेश्चन पूछा गया था, व्हाट इज द डायमीटर ऑफ लार्ज यूनिलेमुलर वेसिकल। जी हाँ, लार्ज यूनिलेमुलर वेसिकल का डायमीटर होता है कितना, 600 से 800 नैनोमीटर, 400 से 600 नैनोमीटर, 0 से 100 नैनोमीटर या 100 से 400 नैनोमीटर। तो इसका राइट आंसर है 100 to 400 नैनोमीटर। आरआरबी फार्मासिस्ट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो आरआरबी श्योर शॉट का बुक आप ऑर्डर कर सकते हो, जो कि Amazon, फ्लिपकार्ट और GDC क्लासेस ऐप पे आपको मिल जाएगी। थैंक यू।